अस्सलाम वालेकुम। सब दोस्त मेरे कैसे हैं? ठीक हैं। दोस्तों, मैंने आज ये सेट फाइंडर मंगाया, सेट हीरो का, सेट हीरो SD HD 400। तो ये इसकी अनबॉक्सिंग हम कर रहे हैं। माशाल्लाह छोटा सा है और बड़ा बेस्ट है, HD है। तो इसके फ़ीचर भी बहुत अच्छे हैं माशाल्लाह। और इसकी मेन चीज़ ये है कि इसकी बैटरी टाइमिंग बहुत अच्छी है। तो आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि इसके सिग्नल पकड़ने की कितनी कैपेसिटी है इसकी, या कैसे सिग्नल पकड़ता है, या कैसा यूज़ में, ठीक है ना। चार्जर है साथ में, उसका बेल्ट है। तो बाकी आपको इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे हम कि क्या है, कैसे चलता है, वो क्या सिस्टम है इसका। उम्मीद है अच्छा होगा। थैंक यू वेरी मच।